डीटीएच एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में सैमसंग का एलईडी टीवी है। इसके अंदर आप जब चालू करोगे तो आपको आवाज़ मिलती रहेगी और डिस्प्ले पूरा बंद हो जाता है। तो इसके अंदर बैकलाइट का इशू है, तो इसके पूरा डिटेल लेंगे। साथ ही पहली बार हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक जरूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और पूरा वीडियो देखें ताकि आपको पता लगे। एक बार सेट को ऑन कर लेता हूँ। देखिए सेट हमारा ऑन हो गया, आवाज़ आ रही है, लेकिन देखिए ये बैकलाइट अभी एक बार हल्की सी पोस्ट करके वापस बंद हो गई है। तो यहाँ से तो कोई लूज नहीं है, लेकिन सेट हमारा चालू पड़ा है। ये देखो यहाँ से इंडिकेटर दिख रहा है, ये इंडिकेटर ब्लैकिंग करेगा। यहाँ से इंडिकेटर चालू है, सेट चालू है, सिर्फ बैकलाइट ही बंद है। तो एक बार मैं इसको बंद कर लेता हूँ। इसमें कहाँ प्रॉब्लम आया है, पहले ये इस सेक्शन को देख लेते हैं। खोल देता हूँ इसको। इस सेट के अंदर प्रॉब्लम आता रहता है, ये ऐसा इशू कई बार बनता है। ये पहले भी मैंने एक सेट रिपेयर किया था, उसके अंदर भी ये ऐसा प्रॉब्लम था। उसका वीडियो आपके हमारे YouTube चैनल पे मिल जाएगा, पहले वाला जो किया था मैंने। एक बात का ध्यान रखें आप, जब भी आप ये पावर सप्लाई को ओपन करें यहाँ पे टच नहीं करें। इसका रीज़न मैं बताता हूँ आपको। देखिए मैं मीटर पे चेक कर लेता हूँ, कैसा तो नहीं है कि कैपेसिटर शॉर्ट पड़ा है। अगर ये ऑन होगी, ये कंप्लीट काम करेगी, तो कैपेसिटर धीरे धीरे डिस्चार्ज हो जाता है। अगर लोड में होगा तो डिस्चार्ज हो जाएगा, अगर बिना लोड में होगा तो नहीं होगा। ये देखिए डिस्चार्ज हो गया है, इसका मतलब है कि हमारी पावर सप्लाई ओके है। इसका रीज़न मेन ये होता है कि इसके अंदर जो सप्लाई आती है ये ट्रांसफर स्विचिंग करता है। तो उस टाइम में ये क्या पावर सप्लाई ये अगर विदाउट लोड है तो आपको थोड़ी 1-2 मिनट के लिए आपको यहाँ पे वोल्टेज देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि वो धीरे धीरे आपको इंडिकेटर देखना मिलेगा, धीरे धीरे डाउन हो जाता है। लेकिन इसके अंदर अगर चार्ज है, ये पावर सप्लाई के अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो आपका ये कैपेसिटर के अंदर पावर स्टोर रहता है। इसको क्या स्विचिंग करने के बाद में भी ये अगर डिस्चार्ज नहीं कर रहा है तो पावर सप्लाई का फॉल्ट होने की वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है, कई बार देखने को मिलता है ये चीज़ें। तो इस बात का ध्यान रखें कि जब भी पावर सप्लाई आप सप्लाई देने के बाद में वापस बंद कर देते हैं, उसके बाद में भी अगर ओपन करते हैं तो यहाँ कैपेसिटी के ऊपर पावर स्टोर रहता है। ये हल्का सा पावर स्टोर है, अभी भी देखिए पावर सप्लाई काम नहीं करेगी तो इसके अंदर पूरा स्टोर रहता है, तो उसको आपको डिस्चार्ज करके ही भी काम करना है। तो अभी इसका ये देख लेता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम बनी है। शायद इसके अंदर कार्बन की वजह से ये प्रॉब्लम आती है बहुत ज़्यादा। तो ये यहाँ पे प्रॉब्लम यही देखने को मिलती है। सेट हमारा ऑन है, ऐसा नहीं है कि सेट बंद है। यहाँ पे लूजिंग आपको हटानी है। एक तो यहाँ पे देखो 2 पॉइंट यहाँ पे भी लूज है और यहाँ पे 1 पॉइंट है। तो इसको मैं पहले शार्प करके पहले इसको रीसॉल्व कर लूँगा, फिर इसको बैकलाइट को लगा के देखेंगे कि हमारा सेट ऑन होता है कि नहीं होता है। नहीं तो फिर आगे प्रोसीजर देखेंगे। लेकिन सेट कंप्लीट मैं पहले चलाया है, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कभी बैकलाइट चालू रहती है, कभी बंद हो जाती है। तो एक बार मैं पहले शार्प करूँगा, अच्छे से शार्प करके फिर इसको चेक करूँगा कि कार्बन का ही प्रॉब्लम है या कोई लूज कॉन्टैक्ट के कारण से ये प्रॉब्लम इसमें आई हुई है। तो पहले मैं शार्प कर लेता हूँ एक बार।
सब सेटों के अंदर अलग अलग प्रॉब्लम देखने को मिलती है। एक बार रीशॉर्ट कर दूंगा, नहीं होगा तो यहाँ पे जंपर लगा दूंगा। इसका कारण हमें पता रहना चाहिए। एक यहाँ पे भी है, तो चलिए एक बार सोल्डिंग करके देखते हैं। मेरे को सोल्डिंग करना है ताकि अच्छे से ये काम हो जाए। इसको फिर सही कर लूँगा। और एक यहाँ पे भी पॉइंट है, और कोई एक ही पॉइंट दिख रहा है मेरे को। तो एक बार इसको वापस लगा के चेक करूँगा कि हमारा काम हुआ कि नहीं हुआ। नहीं तो फिर आगे और देखेंगे। चलिए एक बार सप्लाई दे देता हूँ मैं इसको। ये देखिए चालू होके वापस बंद हो जाती हैं। इसका मतलब कोई न कोई प्रॉब्लम ज़रूर है। इसमें एक तो ये 3 नंबर ब्लू कलर है और एक 4 नंबर, इसके सभी वोल्टेज को आपको टेस्ट करना पड़ेगा। एक बार सप्लाई मैं ऑन कर देता हूँ इसका। देखिए बैकलाइट का प्रॉब्लम कैसे है। देखिए बैकलाइट चालू हो गई है यहाँ पे, और चालू होने के बाद में बंद हो गया। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वोल्टेज देखो ट्रिप हो गया है यहाँ। एक बार आपको जूम करके दिखाता हूँ कहाँ पे ये 20 वाला ट्रांजिस्टर है यहाँ पे देखिए, और वोल्टेज ये ड्रॉप हो गए। तो इसके अंदर प्रॉब्लम है कि मैंने इसको चेंज भी कर दिया है तो भी ये प्रॉब्लम बनी है। तो मैंने क्या किया, एक बार वापस सेट बंद कर देता हूँ। यहाँ से देखिए आपको यहाँ से ये 2 नंबर पिन नंबर देखिए, ये 6 नंबर BLU, इस पिन को आपको ढूंढना है। यानी नीचे की साइड से तीसरी नंबर, ऊपर 3 हो गई और नीचे 3 हो गई। तो ऊपर का भाग देखिए यहाँ पे 13 वोल्ट है। आपको एक बार दिखा देता हूँ आराम से। ये देखिए 13 वोल्ट, इसमें आगे सामने ही है BLU, यानी तीसरे नंबर, नीचे की साइड से तीसरी नंबर पिन है। तो आपको नीचे की साइड से कितनी तीसरी नंबर पिन है देखिए आप, इस साइड से ये तीसरी नंबर पिन है, यहाँ से कट कर लेते हैं। मैंने यहाँ से कट कर लिया था आपको दिखाने के लिए ही है। पहले भी मैंने ऐसा काम किया था, सेट को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारा सेट चालू हो जाएगा। मैं इसको टैपिंग कर लूँगा। पहले मैंने बहुत बार चेक किया इसको, तो ये प्रॉब्लम है। अभी देखना सेट ऑन होते ही आपको बैकलाइट ऑन मिलेगी। ये बैकलाइट ऑन हो गई है और यहाँ पे वोल्टेज जो कितना आ रहा है, यही आ रहे हैं। यही वोल्टेज यहाँ पे बैकलाइट को ऑफ ऑन करने के लिए ये आते थे। यहाँ पे देखिए 5 वोल्ट ये आ रहे हैं। तो इसी का प्रॉब्लम बना हुआ था। यहीं से ऑफ ऑन कर लेता, लेकिन यहाँ से ऑफ ऑन का बंद हो गया। अभी चालू रहेगा। आप सेट बंद करोगे तभी बैकलाइट बंद हो जाएगी। स्टैंड बाई जैसे करोगे आपकी बैकलाइट बंद हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मैंने एक बार पहले भी लगाया था और ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। सबसे ज़्यादा तो यहाँ पे ही आता है इस सेट के अंदर। यहाँ पे कार्बन के कारण से ज़्यादा आता है। पहले आपको कार्बन को पूरा देखना है और यहाँ से कट करके देख लेना कि आपकी बैकलाइट का प्रॉब्लम है या फिर दूसरा प्रॉब्लम है। ये आपको चेक करना है। यहाँ से वापस फिल्टर को भी चेक करना है। इसके बाद में ही ये कट करना है। आपको चेक करने के लिए आप यहाँ से कट कर सकते हो।
चलिए, अब सेट हमारा कंप्लीट है। आप इतने टाइम हमारे साथ बने रहे, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो, लाइक शेयर कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पुनः आपका आभार।